السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله مولانا العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. میرے محترم دوستوں اور بزرگوں اور پیارے بچوں، اور خاص کر کے یہ چونکہ مستورات کا پروگرام ہے، لیڈیز پروگرام ہے، اس لیے میری محترم مامائیں، بہنیں اور بیٹیاں، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے، اور خاص کر کے جس گھر میں ہم جمع ہیں، ہمارے حاجی محبوب بھائی کا گھر، اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے، اور یہ جو مجلسیں ہو رہی ہیں، اللہ بہترین اجر ان کو اور ان کی پوری فیملی کو عطا فرمائے. اور یہاں تین علماء کرام میرے سامنے ہیں: مولانا غلام رسول صاحب دامت برکاتہم، مولانا حذیفہ صاحب دامت برکاتہم، اور ہمارے ڈبوئی کے اللہ کے ولی حضرت مولانا سراج صاحب دامت برکاتہم. اللہ ان علماء کے علم میں برکت عطا فرمائے، ہمیں ان کے نقش قدم چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ آج کی ہماری حاضری کو بہت بہت زیادہ قبول فرمائے. مجھے ضروری بات یہ کرنا ہے کہ اس وقت جو امت کے حالات ہیں، یعنی ہم سب، ہماری ماں بہنیں بیٹیاں، سب کو معلوم ہے کورونا کا معاملہ ہے، اور کتنے ہاسپٹل میں ہیں، اور کتنے گھر میں کوارنٹائن ہیں، اور کتنے آکسیجن پر ہیں، کتنے وینٹیلیٹر پر ہیں. ہم سب مل کے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ان سب کو شفا کاملہ عاجلہ دائمہ عطا فرمائے، اور اس بیماری میں ہمارے بہت سے مرحومین اور بہت سے مرحومات جو اللہ کو پیارے ہو گئے، اللہ کروٹ کروٹ ان کی مغفرت فرمائے، اللہ ان سب کو شہادت عظمیٰ کا مرتبہ عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہمارے آج کے اس جمع ہونے کو قبول فرمائے، اور ان حالات سے بچنے کے لیے، بھئی کورونا کا معاملہ، آسمان سے بارش کا معاملہ، گرمی کا معاملہ، زمین کے تیور بدلنے کا معاملہ، آسمان کے تیور بدلنے کا معاملہ، یہ سب معاملہ جو ہمارے اوپر اس وقت چل رہا ہے، ان سب سے بچنے کے لیے اس وقت ہم کو کیا کرنا ہے؟ اللہ ہم کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. سب سے پہلا کام یہ کرنا ہے کہ ہمارے یقین بنے کرنے دھرنے والی ذات اللہ ہی کے ساتھ. اسی لیے آج جتنی جگہ جو اسلام اور ایمان کے کام ہو رہے ہیں، یا جو انجمنوں میں کام ہو رہے ہیں، یا جو مدارس میں، مکاتب میں، خانقاہ میں، دعوت و تبلیغ میں، جہاں جہاں کام ہو رہے ہیں، سارے کام کا مقصد ایک ہی ہے، لا الہ الا اللہ. ہمارا یقین بنے کرنے دھرنے والی ذات اللہ ہی کی ذات ہے. یہ یقین اگر بن گیا نا، تو سمجھو کہ اللہ کی مدد ہمارے ساتھ رہے گی. ہم لوگ کام تو کرتے ہیں جیسے فجر کی نماز پڑھے، لیکن یہ یقین ہونا چاہیے کہ فجر کی نماز پر اللہ کی رحمت کا فیصلہ ہے، فجر کی نماز پر اللہ کی طرف سے روزی کا فیصلہ ہے. اللہ میں نے فجر پڑھی، اللہ مجھے رحمت ضرور ملی ہوگی، اللہ مجھے روزی ضرور ملے گی. آج اکثر میری ماں بہنیں بیٹیاں، ہمارے گھر میں جو ہسبینڈ آتے ہیں، شوہر آتے ہیں، بھائی آتے ہیں، یا ہمارے بیٹے آتے ہیں، سب آ کر ایک بات ضرور کرتے ہیں کہ دکان برابر نہیں چلتی، کام برابر نہیں چلتا، روزی ایک دم جام ہو گئی ہے. میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ لاک ڈاؤن تھا، لاک ڈاؤن اللہ کرے نہ آوے، بولو آمین. لیکن لاک ڈاؤن سے پہلے یا لاک ڈاؤن کے بعد ہمارا تو عقیدہ ہے کہ روزی کسی کی محنت پر ملی نہیں ہے. بولو، روزی کسی کی محنت پر نہیں ملی، روزی کسی کے آگے بڑھنے اور پیچھے آنے میں نہیں ملی ہے. روزی جو ملتی ہے، اللہ کی قسم، صرف اللہ کے فضل پر روزی ملتی ہے. روزی کا معاملہ اللہ کے فضل کے ساتھ لگا ہوا ہے، اور وہ اللہ ہمارے ساتھ ہے. تو سب سے پہلا کام تو ہم کو یہ کرنا ہے کہ اللہ سے مانگنا ہے. بولو، میرے یہاں بھائی سب بیٹھے کریں گے انشاءاللہ. ایک یقین ہونا چاہیے، کرنے دھرنے والا کون؟ اللہ. یہ اگر یقین ہو جائے نا، تو
तो अल्लाह खुद कुरान पाक में फरमाते, अल्लाह खुद कुरान पाक में फरमाते, मेरा बंदा मैं तेरी मदद करूं, अल्लाह फरमाते मेरा बंदा मैं तेरी मदद करूं, और जब मैं तेरी मदद करूं अल्लाह मदद करे, अल्लाह फरमाते तुझे कोई हराने वाला नहीं होगा, तुझे कोई पीछे रखने वाला नहीं होगा। लेकिन अल्लाह फरमाते तुम गुनाह करो, गुनाह करो, गुनाह करो, गुनाह करो, मेरी मदद हट जाएगी और मैं तुम्हें जलील करूंगा, और जब जलील करूंगा तो मेरी कसम अब मेरे सिवा कोई मदद करने वाला तुम्हारा नहीं होगा। ये अल्लाह ने कलाम पाक में फरमाया, ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون। अल्लाह फरमाते मेरे बंदे और मेरी बंदियों, जब मैं तुम्हारी मदद करने पर आऊँ तुम्हें कोई हराने वाला नहीं होगा, लेकिन तुम्हारे गुनाहों की वजह से, हमारे गुनाहों की वजह से अल्लाह अगर हमें जलील करे तो फिर कोई मदद करने वाला भी नहीं होगा। इसलिए सबसे पहले यकीन, बोलो किस पर? अल्लाह पर। और एक बात बताओ, हर काम में तय करो। देखो हम जितने यहाँ बैठे ना माशाल्लाह, हम भी तय करें, हमारी माँ बहने बेटियां सब तय करें कि हर काम में हम पीछे रहेंगे और हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आगे रखेंगे। वो इमामुल अंबिया है, वो सिर्फ हमारे इमाम नहीं है, वो इमामुल अंबिया है, वो इमामुल मुरसलीन है, उनको आगे रखो, हम पीछे रहो, मंजिल मिल जाएगी। जैसे मैंने एक वाकया कई मरतबा सुनाया, बहुत प्यारा वाकया, सुनने जैसा वाकया, कि आप सबको मालूम है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब दूध पिलाने का मामला था, यानी हमारे नबी का वो बचपन मुबारक, दूध पीने का मुबारक जमाना, वो जब जमाना था, दूध पीने वाला जमाना था, तो आपको मालूम है बहुत सारी औरतें मक्का आई थी बच्चों को लेने के लिए। लेकिन हजरत हलीमा बहुत दूर से आई थी, कबीला बनू साद से, और हजरत हलीमा के साथ बहुत सारी औरतें अपनी अपनी सवारियों पर आई थी, हजरत हलीमा भी सवारी पर आई थी। हजरत हलीमा ने बहुत ढूंढा मगर मक्का में कोई बच्चा मिला नहीं। आखिर में किसी ने कहा कि ये घर में बच्चा है मगर यतीम है, और इसकी तरफ से कोई उजरत भारी भारी मिलने वाली नहीं है, अगर ले जाना हो तो ये बच्चे को ले जाओ। हजरत हलीमा जब घर पर आई और देखा हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह, क्या हमारे नबी की खूबसूरती होगी, अल्लाह की कसम, वो दूध पीने का जमाना, हमारे नबी वो थे कि सारे बच्चे खिलौने से खेलते हैं, आप उंगली के इशारे से चांद से खेला करते थे। तो जब हजरत हलीमा ने देखा तो कहा, हाँ ये बच्चा मुझे दे दो, ये बच्चा नाम मोहम्मद, मोहम्मद, हाँ ये बच्चा मुझे दे दो। तो सबने कहा कि इस बच्चे का कोई उजरत मिलेगी नहीं, कोई भारी पगार मिलेगी नहीं, कोई तनख्वाह मिलेगी नहीं। हजरत हलीमा ने कहा कुछ न मिले, ये चेहरा मिल गया, इससे बढ़कर कौन सा चेहरा होगा। हजरत हलीमा ले गई। अब जब ले गई ना तो बाहर उठनी, बाहर उठनी, सारी औरतें अपने अपने बच्चों को लेकर उठनियां लेकर चली गई। हजरत हलीमा की उठनी इतनी कमजोर थी, इतनी कमजोर, इतनी लागिर, इतनी दुबली पतली थी, वो उठनी बैठी थी। जैसे हजरत हलीमा बच्चे को लेकर गई तो वहां उनके शोहर थे, हजरत हलीमा के शोहर, एक कॉल के मुताबिक उनके शोहर का नाम हारिस, बोलो क्या नाम है? हारिस। वो वहां खड़े थे, कहा हलीमा, हलीमा लेकर आई बच्चा? लेकर आई। कहा लेकर आई हूँ, यतीम बच्चा है, कुछ मिलने वाला नहीं है मगर बच्चा है बहुत खूबसूरत, आओ जरा चेहरा तो देखो। वो हारिस जो उनके शोहर थे, उन्होंने चेहरा देखा और चेहरा देखकर ऐसे खुश हो गए, अरे इतना खूबसूरत माशाल्लाह बच्चा लेकर आए। लेकिन मामला क्या हुआ, सुनने का वाकया ये, मामला ये हुआ कि उठनी बैठी थी, चलो इनके शोहर बैठ गए आगे, कौन? हारिस। हलीमा पीछे बैठ गई, भाई हलीमा पीछे बैठ गई, और गोद में हमारे नबी है, बोलो गोद में हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उठनी खड़े होने को तैयार नहीं, उठनी को लाख कोशिश करे खड़े होने को तैयार नहीं। तो कहा ये उठनी तो वैसे भी कमजोर थी, अब बहुत ज्यादा कमजोर हो गई होगी, सबके सब उतर गए। जैसे उठनी से उतरे तो उठनी खड़ी हो गई, बोलो उठनी खड़ी हो गई। तो ये हैरान हो गए, वापस किसी तरीके से उठनी को बिठाया। भाई आपको भी मालूम होगा, हस्बैंड वाइफ जब बाइक पर चलते हैं, हस्बैंड वाइफ जब बाइक पर चलते हैं और डबल सीट होते हैं, तो आपने देखा होगा हस्बैंड आगे होता है और बीवी पीछे होती है और बच्चा बीच में होता है, गोद में होता। तो फिर से उठनी को बिठाया, हारिस आगे, बोलो हारिस आगे, हलीमा पीछे और बच्चा बीच में गोद में। लेकिन वही मामला, उठनी चलने को तैयार नहीं। फिर सब के सब उतर गए तो फिर उठनी खड़ी हो गई।
अब ये बड़ा अजीब मामला कि जब हारिश आगे बैठे, हलीमा पीछे बैठे और बच्चा गोद में रहे तो उठनी चलने को तैयार नहीं, और जैसे सब उतर जाए तो उठनी खड़े हो जाए, एक मरतबा, दो मरतबा, तीन मरतबा, चार मरतबा, पांच मरतबा। अचानक इनके शोहर हारिश के दिमाग में कोई बात आई, कहा एक काम करे, हमारे बैठने का जो तरीका है ना वो बदल दे, हलीमा तू आगे बैठ जा, मैं पीछे बैठ जाता हूँ। ये कहकर हलीमा आगे बैठ गई, हारिश पीछे बैठ गए और हमारे नबी गोद में यानी सबसे, और उठनी जो खड़ी हो गई, बोलो सुभान अल्लाह, और जो जैसे उठनी को जवानी मिली है, झौलानी मिली है, और वो उठनी जो चली है, जो चली है, तो ये लोग आपस में बात कर रहे, हस्बैंड वाइफ है ना, हारिस अपनी बीवी से कह रहे, हलीमा से, हलीमा अपने शोहर से कह रहे, ये क्या मामला कि हमने जब बच्चे को बीच में रखा था हमारे बीच में तो उठनी नहीं चली, बच्चे को आगे कर दिया तो उठनी चलना शुरू हो गई। तो गैर से अल्लाह की आवाज आई, ए हलीमा, ए हलीमा, जिसको तुमने आगे रखा है वो मेरा आखिरी नबी बनने वाला है, और इसको आगे रखोगे तो मंजिल मिलेगी, बीच में रखोगे कभी भी मंजिल नसीब नहीं होगी। तो हलीमा तो बहुत खुश हो गई और ये उठनी चली, और अब इनको जाना कहाँ है, कबीला बनू साध, बोलो कबीला बनू साध, चले जा रहे। अच्छा रास्ते में वो सब औरतें मिल गई जिनकी उठनी आगे गई थी, ये उठनी सब उठनी को ओवरटेक करे, सब उठनी के आगे निकले, सब उठनी क्या, और सारी औरतें आपस में बात करें, ये हलीमा की उठनी तो बहुत कमजोर थी, वो तो बहुत लागिर हो गई थी, वो तो चलने का ठिकाना भी नहीं था, और हलीमा तो वैसे भी यतीम बच्चे को लेकर आई है, उसको कोई तनख्वाह भी मिलने वाली नहीं, लेकिन ये उठनी इतनी तेज भागी, इतनी तेज भागी, अल्लाह की कसम सबसे पहले कबीला बनू साद में अगर कोई उठनी पहुंची है तो हजरत हलीमा की उठनी पहुंची है। अब हजरत हलीमा वहां उठनी लेकर खड़ी हो गई, क्योंकि सारी औरतें जमा हो रही है, सब औरतें जमा हुई, आकर कहने लगी, हलीमा हलीमा, एक तो यतीम बच्चा लेकर आई लेकिन उठनी, उठनी बदल दी ना, उठनी बदल दी, उठनी बदल दी होगी, कहीं सौदा कर लिया उठनी का, कोई दूसरी उठनी लेकर आए। हलीमा ने रोते रोते कहा, अल्लाह की कसम सवारी नहीं बदली, सवार बदल गया है, सवारी नहीं बदली, सवार बदल गया है। अब सवार ये प्यारा बच्चा आया है, और कबीला बनू साद एक छोटा सा कबीला, जो लोग उमरा में हज में गए होंगे उन्होंने शायद देखा भी होगा, वो कबीला बनू साद छोटा सा कबीला, लेकिन जब गए हैं कहते जैसे आसमान से पानी की बारिश होती है, उस रात मुश्क की बारिश हो रही है, और पूरे कबीले में खुशबू खुशबू महक रही है, और हजरत हलीमा सबसे आगे, बोलो हजरत हलीमा सबसे आगे अपने घर में पहुंची। तो मेरे प्यारी माओ, बहनों, बेटियों, मेरे को जो वजह बतानी वो ये है कि जब नबी को बीच में रखा, साथ में बोलना, जब नबी को बीच में रखा मंजिल मिली, यानी साथ में बोलो ना, मंजिल मिली नहीं मिली, और जब उसी नबी को आगे किया तो मंजिल मिल गई, यानी जब तक हमारे नबी बीच में रहे, साथ में बोलो मंजिल मिली नहीं, और जब नबी को आगे कर दिया तो मंजिल मिल गई। हमने तो नबी को बीच में भी नहीं रखा, हमने तो बीच में भी नहीं रखा है, मिडल में भी नहीं रखा है, हमने तो नबी को पीछे कर दिया है, पीछे कर दिया। आज हमारी माँ बहनों की जिंदगी देखो, न फजर की नमाज है, न पर्दे का ठिकाना है, और हर माँ बहन की जबान पर गीबत है, चुगली है, हजारों की पंचायत है, हजारों के पीछे पड़े रहना है, वो क्या करता, वो क्या करता, उसका भाई क्या करता, उसकी बहन क्या करती, उसकी शादी हुई, उसकी नहीं हुई, उसकी हुई तो किसके साथ हुई, उसके घर तलाक हुई तो क्यों हुई। हमारे घर में गीबत है, जलन है, हसद है, बुग्ज है, अदावत है, नफरत है, यानी नबी को बीच में रखा होता तो शायद मंजिल मिली होती। हमने तो नबी को आगे भी नहीं, बीच में भी नहीं, पीछे रख दिया है। अल्लाह की कसम, यहाँ मेरी माँ बहने, बेटियां बेटी अपने दिल पर हाथ रखकर बताएं, 24-24 घंटे गुजर जाते हैं, हमें नबी का ख्याल भी नहीं आता। हाँ, हमको ये फिक्र है कोरोना किसको हो गया, ये फिक्र है हॉस्पिटल में कौन है, ये फिक्र है बीमार कौन है, ये फिक्र है मर कौन गया, इंतकाल किसका हो गया, ये फिक्र है कि उसके घर, उसने नया घर क्यों लिया, उसने किराए पर घर लिया या अपने पैसे से घर लिया, उसके पास गाड़ी कहाँ से आई, उसके पास ये पैसा कहाँ से आया, ये फिक्र है कि उसके घर में तलाक हुई तो क्यों हुई। अरे कयामत में अल्लाह एक बार भी हमको नहीं पूछेगा कि उसके घर में तलाक क्यों हुई, लेकिन मेरी माँ बहने अल्लाह की कसम अल्लाह कयामत में ये पूछेगा कि फजर की नमाज पढ़ी थी कि नहीं पड़ी थी। आज तो मेरे को समझ में नहीं आता, अभी मैंने वहाँ UCA ग्राउंड पर एक बात बोली थी, महबूब भाई सुनने जैसी बात है, हजरत उमर थे ना, हजरत उमर,
बहुत बड़े सहाबी, बोलो बहुत बड़े, यानी इतने बड़े सहाबी कि हमारे नबी फरमाते قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر. हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते मेरे बाद कोई नबी आने वाला नहीं, कोई नबी बोलो आने वाला नहीं, अगर अल्लाह किसी को बिल फर्ज नबी बनाते तो मेरे बाद उमर को नबी बनाते, अगर अल्लाह नबी बनाते तो उमर को नबी बनाते, बाकी हमारा अकीदा है कि हमारे नबी के बाद कोई नबी आने वाला निमानसियात। सुनने जैसा वाकया, हजरत उमर ने फजर की नमाज पढ़ाई, अमीरुल मोमिनीन, बोलो अमीरुल, 22 लाख मुरब्बा मील पर अकेले हुकूमत करने वाले कौन, उमर। हाँ, फजर की नमाज पढ़ाई, फजर की नमाज के बाद हजरत उमर ने अपने खादिम, उनके खादिम का नाम भी किताब में लिखा है, यरफा यरफा YARFA यरफा, उनके खादिम का नाम भी लिखा। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फजर की नमाज पढ़ाई और फजर की नमाज के बाद अपने खादिम को बुलाया, यरफा को बुलाया और कहा कि मेरा जी चाहता है मैं मछली खाऊं, मेरा जी चाहता है कि मैं मछली खाऊं। जैसे आज हमारे हाजी जुने दोरा वाला का जी चाहता था कि मछली खा ले, ये बड़ा होशियार मेमन है, मौलाना बहुत पक्का मेमन है, इसका जी चाहता तो क्या किया मालूम, महबूब भाई को बोला वो कारी साहब को मछली खाने का बहुत जी चाहता है, अरे कारी साहब को तो खाबो ख्याल में भी नहीं किया मछली बनने वाली है। लेकिन ये सुनने जैसी बात है, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को मछली खाने का एक तमन्ना हुई, अपने खादिम को बुलाया यरफा को कि जी चाहता है कि मछली पकाए और खाए, तो यरफा ने कहा अमीरुल मोमिनीन यहां से 18 किलोमीटर पर मछली का बाजार लगता है, तो वहां जाएंगे, और इनके पास तो बड़े बड़े घोड़े थे, जैसे आज हमारे पास अच्छी अच्छी गाड़ियां हैं, उनके पास घोड़े थे, आप घोड़े पर बैठेंगे और थोड़ी देर में वहां जाएंगे, टोकरे के टोकरे मछली के खरीदेंगे, आप भी खाएंगे और साथ में जितने आपके साथ रहते हैं, भाई हजरत उमर के साथ जो पूरी जमात थी वो सब भी खाएंगे। हजरत उमर ने कहा ठीक है। थोड़ी देर के बाद हजरत उमर ने वो खादिम को बुलाया, बोलो खादिम का नाम यरफा, बोला कहा नहीं वो कैंसल, वो प्रोग्राम कैंसल, मछली वाला प्रोग्राम कैंसल। खादिम सोचने लगे इतने लंबे जमाने के बाद अमीरुल मोमिनीन ने मछली खाने की तमन्ना की और कुछ वजह से कैंसिल कर दिया, भले इन्होंने कैंसिल किया मैं तो लेकर आऊंगा, भाई मैं तो लेकर आऊंगा, बस खाली मौका मिले कि कब मेरे को मौका मिले कि घोड़े को दौड़ाओ और 18 किलोमीटर पर जाओ मछली के टोकरे लेकर आ जाओ। और हुआ, मौका मिला, कब मौका मिला, जोहर का वक्त हुआ, कौन सा वक्त, जोहर का वक्त, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने जोहर की नमाज पढ़ाने आए, अमीरुल मोमिनीन थे, देखा कि बहुत सारे सुफरा आए, सुफरा किसको कहते हैं, अम्बासडर, दूसरे मुल्कों के जो बड़े बड़े लोग होते हैं वो, जैसे हमारे यहाँ जो संसद में बैठने वाले होते तो दूसरे मुल्कों के जो लोग होते वो सब आए, तो वो खादिम समझ गए अब हजरत उमर इनके साथ मीटिंग करेंगे तो असर की नमाज हो जाएगी, असर की नमाज हो जाए। इस बीच में मैंने घोड़ा दौड़ाए, बस वो यरफा गुलाम ने जो घोड़ा दौड़ाए और वहां गए 18 किलोमीटर पर गए और मछली के टोकरे घोड़े पर रखे और वापस लेकर आ गए, आए तो देखा अभी भी मीटिंग चल रही, असर की नमाज भी हो गई, असर की नमाज के बाद जब सब चले गए तो यरफा है, कहने अमीरुल मोमिनीन फिकर की कोई बात नहीं, मछली आ गई है और पकने गई है, बस पक के तैयार हो के आएगी। हजरत उमर के चेहरे का रंग बदल गया, मैंने मना किया था ना, मना किया था ना, कहा आपने मना किया था, वो आपका अपना बड़ापन था, आपने मना कर दिया, लेकिन तमन्ना तो आपको हुई थी, मैं तो खादिम हूँ, गुलाम हूँ, मैं लेकर आया हूँ और बस अभी तैयार होकर टोकरे के टोकरे मछलियों के आपके पास आएंगे। हजरत उमर का चेहरे का रंग बदला और हजरत उमर का रौब और दबदबा, कहा तुम्हें मालूम है मैंने मना क्यों किया था, कहा नहीं मालूम तो नहीं, कहा इसलिए मना किया था, सुनना मेरी माँ बहने सब लोग सुनना, हजरत उमर ने फरमाया इसलिए मना किया था कि मुझे ख्याल आया कि उमर अपनी तमन्ना पूरी करने के लिए एक घोड़े पर बैठेगा, वो बेजुबान घोड़ा 18 किलोमीटर दौड़ेगा, फिर 18 किलोमीटर वापस आएगा, मतलब 36 किलोमीटर, कल कयामत में नबी के सामने अल्लाह उमर को बुलाएंगे और कहेंगे अपनी एक तमन्ना पूरी करने के लिए बेजुबान जानवर को 36 किलोमीटर तक दौड़ाएगा, ए उमर अल्लाह, हजरत उमर कहते कयामत का दिन होगा ऑन द डे ऑफ जजमेंट, वहां अल्लाह भी होंगे, वहां मेरे नबी भी होंगे, उसके बीच में उमर को बुलाया जाएगा और उमर को कहा जाएगा उमर एक मछली की तमन्ना दुनिया में थी पूरी कर लेता, लेकिन उसके लिए बेजबान घोड़े को, हाँ ये बेचारे घोड़े का पसीना तूने बहाया, 18 किलोमीटर दौड़ाया, 18 किलोमीटर लाया, 36 किलोमीटर तक। तो उमर कहते हैं जब अल्लाह मुझे पूछेगा तो मैं कयामत में क्या जवाब दूंगा, घोड़े के बारे में अल्लाह पूछेगा
36 किलोमीटर दौड़ने के बारे में पूछेगा, इसके बदन पर जो पसीना आया उसके कतरे कतरे के बारे में अल्लाह पूछेगा, और अल्लाह जब पूछेगा तो मेरे नबी भी वहां होंगे, तो मेरे नबी पूछेंगे, उमर मैंने कब अपनी तमन्ना से मछली खाई थी, मैंने कब अपनी तमन्ना से दो बक्की रोटी खाई थी कि तूने मछली की तमन्ना कर ली। उमर क्या चलिए कहकर उमर मगरिब का वक्त था, फूट फूट के रोने लगे, वो खादिम भी रोने लगे, उमर कहने लगे तू भी अल्लाह से माफी मांग, मैं भी अल्लाह से माफी मांगू, और जितनी मछली आई है सब गरीब मिस्किन यतीम बेवा लाचार मजबूरों में तकसीम कर दे, ताकि कयामत में तुझे भी न जवाब देना पड़े, मुझे भी न जवाब देना पड़े। मेरे प्यारो क्या उस जमाने का देखो, अल्लाह के रसूल रात को निकल रहे हैं, बोलो अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को निकल रहे हैं, भूख लगी हुई है, बोलो क्या लगी हुई है, भूख लगी हुई, सामने हजरत अबू बकर आ रहे हैं, हजरत अबू बकर, हमारे नबी पूछते अबू बकर कहाँ रात को, मैं समझता हूँ हमारे इंडिया के हिसाब से रात के 1-2 बजे समझो, हमारे नबी पूछ रहे अबू बकर कहाँ रात को कहाँ, अल्लाह के रसूल बहुत भूख लगी है, हमारे नबी ने फरमाया अल्लाह की कसम मुझे भी बहुत भूख लगी है। इतने में हजरत उमर को आते हुए देखा तो हजरत उमर समझ गए, चेहरा देखकर समझ गए, हजरत उमर ने वहीं से कहा जिस मकसद से तुम दो निकले हो, उमर भी उसी मकसद से निकला है, मेरे घर में खाना था मगर कुछ गरीब जिसकी मेहमान आए सबको खिला दिया, बहुत भूख लगी बर्दाश्त नहीं होता, कहाँ गए तीनों मिलकर, कहाँ गए अल्लाह के रसूल पाक बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये कौन लोग, ये सोचो ये तीन कौन है जो रात को भूख की वजह से निकले, जिनका कुरान करीम में तारीफ ही तारीफ आई, भाई हजरत अबू बकर की तारीफ कुरान में इशारतन आई, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की तारीफ आई, और हमारे नबी के बारे में तो अल्लाह ने कई जगह पर फरमाया, यहाँ तक फरमा दिया हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाया या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदा व मुबशिरन व नज़ीरन व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा। अल्लाह ने हमारे नबी का जिक्र कुरान में किया, हजरत अबू बकर हजरत उमर का इशारतन जिक्र किया, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीन मा अशिद्दाउ अलल कुफ्फार रुहमाउ बैनहुम। मेरी माँ बहने और आप लोग थोड़ी देर के लिए सोचो वो रात कैसी अजीब रात होगी कि अल्लाह के रसूल भूख की वजह से हजरत अबू बकर और कौन हजरत उमर जब तीनों जमा हुए मशवरा हुआ चलो अबू अय्यूब के घर पे जा रहे हैं। कौन अबू वो मालदार साहब ही थे हजरत अबू अय्यूब अंसारी मालदार साहब ही थे। घर पे गए तो रात के वक्त में वो घर में नहीं है, उनकी बीवी है वो नहीं है घर में, क्यों नहीं है क्योंकि उनके घर के पीछे बाग है और वो बाग में पानी पिलाने के वास्ते गए हैं। तो इनकी बीवी ने जब देखा कि अल्लाह के रसूल अबू बकर उमर तो कहा आ जाओ घर में आओ, और बीवी जल्दी से पीछे के दरवाजे से गई और अपने शोहर को कहा अल्लाह के रसूल आए अबू बकर आए उमर आए, भूख लगी है उनको, तो हजरत अबू अय्यूब अंसारी खजूर लेकर आए और जल्दी जल्दी घर में आए और कहा आज की रात तो मेरी मगफिरत की रात है, एक तरफ नजर करूं तो नबी नजर आए, एक तरफ सिद्दीक नजर आए, एक तरफ फारूक नजर आए, जल्दी से बकरी को जबा किया गया, उसका गोश्त भुना गया, गोश्त तैयार किया गया, अच्छा दस्तरखान पर गोश्त भी आ गया, खजूर भी आ गया, और हजरत अबू अय्यूब अंसारी कहते खाओ खाओ, भाई कोई भी खाएगा नहीं जब तक कौन शुरू नहीं करेंगे हमारे आका मोहम्मद, क्योंकि मेहमान तो वही है, सबके सब दस्तरखान पर बैठे हैं और होता अल्लाह के रसूल आप शुरू करें तो हम भी खाना शुरू करें। हमारे नबी ने आधी रोटी निकाली, हालांकि आदमी रोटी का एक लुकमा निकालता ना, हमारे नबी ने यूं करके आधी रोटी ली, उस पर कुछ गोश्त के टुकड़े रखे, सब हैरान हो गए और हमारे नबी के आंखों से आंसू मुसलसल आंसू निकल गए। तो सबने कहा अल्लाह के रसूल आप शुरू करें खाना, कहा नहीं ये आधी रोटी ये गोश्त कोई मेरी बेटी फातिमा को पहुंचा दो, 2 दिन हो गया मेरी बेटी ने भी खाना नहीं खाया है, 2 दिन हो गया मेरी बेटी ने भी खाना नहीं खाया है। मेरे प्यारो फिर सबने खाना खाया, बोलो वो फातिमा को पहुंचा दिया गया, बोलो रजी अल्लाह तआला अन्हा। फिर सबने जब खाना खा लिया ना फिर हमारे नबी रोने लगे, तो हजरत अबू बकर इधर बैठे थे हजरत उमर इधर बैठे थे, कहने लगे कि अल्लाह के रसूल आप क्यों रो रहे, अल्लाह के रसूल आप क्यों रो क्यों रहे हैं, इसलिए कि खाना तो हमारे पेट में आ गया। हजरत अबू बकर कहते मेरा पेट भी भर गया, उमर कहते मेरा भी पेट भर गया, आप रो क्यों रहे हो। तो हमारे नबी ने फरमाया जितना हमने खाया
कल कयामत में उसका जवाब देना पड़ेगा। तो हजरत उमर कहने लगे, अल्लाह के रसूल, एक तो दो दिन के बाद खाए, भूखे होकर खाए और इतना पेट भी नहीं भरा जैसा हम लोग इस वक्त भरते हैं, फिर अल्लाह के रसूल कयामत में इसका जवाब देना पड़ेगा। अभी तो हजरत उमर सवाल करे, आसमान से जिब्राइल आए और ये आयत करीमा आ गई, तुम लतुसअलुन यौमइज़िन अनिन्नईम। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते, कयामत के दिन हर एक से उसकी नेमतों के बारे में सवाल किया जाएगा, उसके खाने पीने पहनने के बारे में सवाल किया जाएगा। तो मैं अभी हमारी माँ बहनों को एक खुलासा दे रहा हूँ कि हजरत उमर ने मछली खाई। अरे आप लोग तो बोलो, खाई कि नहीं खाई? नहीं, क्यों नहीं खाई? कयामत में अल्लाह पूछेंगे, अपनी तमन्ना पूरी करने के लिए 36 घंटे घोड़े को दौड़ाया, बेजबान जानवर को दौड़ाया, उसके पसीने का कतरा कतरे का जवाब होगा? तो हजरत उमर ने मछली नहीं खाई। यहाँ हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी भूख की शिद्दत के बाद खाना खाए, अबू बकर खाए, उमर खाए और फातिमा को एक रोटी का टुकड़ा भेजा कि डेढ़ दिन दो दिन से मेरी बेटी ने खाना नहीं खाया, और फिर अल्लाह कहते हैं ये जो खाया है कयामत में ये नेमतों का जवाब देना पड़ेगा। तो हमारी माँ बहनों का मेकअप, नेल पॉलिश, लिपस्टिक, एक इतनी सी नेल पॉलिश होगी या कोई लिपस्टिक होगी या कोई मेकअप का सामान होगा, कितने का? 3000 रुपीज, 3000 रुपया। कोई इतना सा शैम्पू होगा 1500 रुपया, कोई इतनी सी तेल की बोतल होगी तो 5000 रुपया। और लाइन तो हमारे यहाँ है ना, वो अमेजोन पर कोई चला गया, कोई किसी और लाइन पर चला गया, आप खाना चाहिए तो कोई स्विगी पर चला गया, कोई कहाँ चला गया। तो हजरत उमर को तो कयामत में जवाब देना है, हमारे नबी को कयामत में जवाब देना है, नबी की लाडली बेटी फातिमा को जवाब देना है, सिद्दीक अकबर को जवाब देना है, उमर फारूक को जवाब देना है। तो हमको नहीं जवाब देना है, हमारी माँ बहनों को नहीं जवाब देना है कि एक मरतबा ब्यूटी पार्लर में चले गए, हजारों का खर्चा हो गया, एक वो कुछ लगाने का ले लिया चेहरे पर, अपने चेहरे के ग्लो को बढ़ाने के लिए, तो अब हजारों का खर्चा हो गया। तो ये सब कयामत में हमारे नबी के सामने अल्लाह पूछेगा नहीं? इस वक्त उम्मत के हालात इतने खराब है कि लोगों के पास खाने को नहीं है। अल्लाह की कसम खाकर कहता हूँ मौलाना सिराज साहब, मैं लिम्बायत में गया, मैं राहू नगर में गया, मैं फुलवाड़ी में गया, ये मेरे साथ में यासिर और ये सब लोग मेरे साथ में थे, वहाँ लोगों के बच्चों को दूध पिलाने के पैसे नहीं है, उनको खाना खिलाने के पैसे नहीं। अभी मौलाना हम 3 दिन पहले भरूच में पहुंचे थे, भरूच के अंदर हमने देखा कि जो औरतें और जो मर्द, आपने देखा होगा ट्रेन में सींग बेचते, सींग भरूच की सींग करके जो ट्रेन में बेचते, उन लोगों के पास खाने को नहीं है। वो कहते हैं हम पैसा लेकर क्या करेंगे, हम ये हम कहाँ सींग लेने जाएंगे, कौन सी ट्रेन चलती है, कौन से प्लेटफॉर्म पे काम होगा, अरे हमारे पास घर में बच्चे को देने के लिए दूध नहीं, खाना नहीं है। तो अभी 3-4 दिन पहले हम वहां भरूच में थे और हमारे यहाँ मेकअप के 5000 रुपये, एक जूता खरीदने जाती हमारी माँ बहने 10000। क्यों? क्योंकि ब्रांडेड नहीं होगा तो मेरी इंसल्ट, मेरी इज्जत निकल जाएगी। आज मैं आपको एक ब्यूटी पार्लर बताता हूँ, बहुत अच्छा ब्यूटी पार्लर, मर्दों के लिए भी औरतों के लिए भी, औरतों के लिए भी मर्दों के लिए भी। आज का साइंस भी इस बात को कहता है, अगर आदमी नमाज पढ़े और सजदा लंबा करे, बोलो सजदा लंबा करे, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई बंदा और बंदी सजदा करते हैं तो अल्लाह के करीब हो जाते, अल्लाह के करीब हो जाते, अल्लाह के करीब हो जाते, और जब कहते हैं ना सुभान रब्बी अल आला, सुभान रब्बी अल आला, भाई सजदे में यही तस्बीह पढ़ते सुभान रब्बी अल आला, जब बहुत मरतबा कहते हैं तो अल्लाह फरिश्तों को कहता है ये मेरा बंदा बंदी कब से सजदे में, ये जो मांगे सब इनको दे देना। लिखा है साइंस भी आज का कहता है, जितना सजदा लंबा करेंगे उतना चेहरे पर ग्लोइंग बढ़ती चली जाएगी, दुनिया का कोई पार्लर काम नहीं आएगा, दुनिया का कोई ग्लो वाला क्रीम काम नहीं आएगा, दुनिया का कोई शैम्पू काम नहीं आएगा, दुनिया का कोई फेस वॉश काम नहीं आएगा, जो सजदे में अल्लाह नेचुरल खूबी देगा। बाकी अभी तो लिपा पोती करके तो ऐसा ही लगता है कि बिल्डिंग के ऊपर थोड़ा इधर उधर कलर मारा, बारिश आई, सारा कलर खत्म हो गया, पूरे बिल्डिंग की वैल्यू खत्म हो गई। वो चेहरे को देखा वो भी हैरान हो जाता, अल्लाह अल्लाह, मैं जब शादी करना था मैं देखने गया था तो कितनी खूबसूरत दिखती थी, ये घर में आए तो फर्नीचर आया कि फर्नीचर आ गया।
ये और जो सजदे में जाए बंदा और उससे जो चेहरे पर ग्लो आता है, जो खूबसूरती आती है, वो नेचुरल खूबसूरती डायरेक्ट अल्लाह की तरफ से होती है। तो मैं मेरी माँ बहनों को ये कहने के लिए आया हूँ, पहली बात फजूल खर्ची नहीं, फजूल खर्ची नहीं, बहुत फजूल खर्ची होगी। अरे मौलाना आपको मालूम नहीं होगा ये हमारा एरिया, हाँ हाँ हाँ, अल्लाह नजरे बद से बचावे। क्यों जुनेद भाई, महबूब भाई, हाँ हमारे यहाँ माँ बहनों के पास कम से कम एक के पास 40-40 जोड़ कपड़े होंगे। ये तो मैंने बहुत कम बोला, शायद इनको इंसल्ट भी लगा होगा कि मौलाना ओनली 40, 10-10 जोड़ चप्पल के होंगे। और इनका शोकेस देखो, थोड़ी देर के लिए देखते ही रहो कौन सा ग्लो काय का, कौन सी लिपस्टिक, कोई लाल कोई काली कोई ब्लू कोई पिंक कोई हरी, अल्लाह अकबर कबीरा। और एक अजीब बात है, असल खूबसूरती किसको बताना होता है? अरे आप लोग काय को घबराते हो, बोलो ना जोर से, किसको बताना था? शोहर को। तो घर में देखो तो औरत को गंदी गंदाई घूमती होगी। और जहां पता चला कि कोई शादी में जाना है, कोई हॉल में जाना है, कोई दावत में जाना है, महबूब भाई बिना तकल्लुफ जाने के 3 घंटा पहले से वॉशिंग तैयारी होती है। वो बेचारा हस्बैंड यूं खड़ा है बाहर, जिसको हमारे जमाने में बायला बोलते ना, बायला इधर खड़ा है, वो अभी उतरेगी, अभी लिफ्ट में से उतरेगी, अभी वो बंगले में से बाहर निकलेगी, अभी वो बिल्डिंग में से बाहर आएगी, 2 घंटे के बाद आएगी और तैयार। तो इसका मतलब है कि अल्लाह ने जो हमको अच्छे कपड़े दिए थे, अल्लाह ने हमको जो खूबसूरती दी है, अल्लाह ने हमारे चेहरे के ऊपर जो रोशनी दी है, वो शोहर को नहीं बताना है, गैरों को बताना है। और हमारे नबी फरमाते जो औरत खुशबू लगाए, हमारे नबी फरमाते हमारे नबी फरमाते जो औरतें परफ्यूम लगाए, अच्छी बने और लोगों को दिखाने के वास्ते करे, वो जितने कदम जाएगी, जितने कदम आएगी, जितने देर वहां रुकेगी, जीना करवाने वालियों में उसका नाम लिखा जाएगा, जीना करवाने वाली बाजारी औरतों में उसका नाम लिखा जाएगा। लेकिन आज हमारी माँ बहने धूमधाम से ये कर रही है, इतना पैसा, अरे इतना पैसा गरीब को दे देना, कोई मिस्कीन को दे दे, कोई यतीम को दे दे, कोई लाचार को दे दे, कोई मजबूर को दे दे। खरे आपको मालूम है कि इस वक्त हालात बहुत खतरनाक है, अक्सर लोग नौकरी पर नहीं है, अक्सर लोग जॉब पर नहीं है, अक्सर बल्कि महबूब भाई हमारा खुद का अपना मदरसा है ना, मदरसा तो बंद है, लेकिन जाहिर बात है हमारा 41-51 का स्टाफ है, उनको पगार तो देने का। अब ये महीने में हम लोग मशवरा करने बैठ गए थे ये महीने में, जुनेद भाई भी थे, क्या मशवरा हुआ मालूम है कि जितनी पगार दी जाती है उसकी आधी कर दी जाएगी। अब पगार मौलाना को मिलती कितनी है? 12,000, उसका हो गया 6,000, और जो अभी अभी बेचारा उस्ताद बन के आया उसकी पगार 6,000, उसका हो गया 3,000। अब वो 3,000 रुपये में उसको खाना, उसकी बीवी का खाना, उसके बच्चों का खाना, सबका कपड़ा, सबका अस्तरी करना, सबका कपड़ा धोना, सोचो वो मौलाना को कि वो रात दिन कैसे तड़प तड़प के उसके बच्चे निकालते होंगे। और हमारी माँ बहने, हाँ 3,000 के तो सिर्फ लिपस्टिक आई है, 4,000, 5,000, 10,000 के तो चप्पल आए हैं, और ड्रेस कम से कम 15,000 का उसका ड्रेस आया है, और 15,000 का उसका बुर्का आया है। हजरत उमर को तो फिक्र थी कि मैं घोड़े के बदन पे पसीना आ गया उसका क्या जवाब दूंगा। फातिमा को फिक्र हो गई कि आधी रोटी और गोश्त का टुकड़ा खाया तो कयामत में क्या जवाब देना होगा। हमारे नबी को फिक्र हो गई इसका क्या जवाब देना, तो क्या हमको जवाब ही नहीं देना है? हमारी माँ बहने बेटियां इनको कोई जवाब नहीं देना? और एक बात है, अल्लाह ने कहा आना होगा और हिसाब तो देना होगा, साथ में बोलो ना, आना भी होगा। अल्लाह ने फरमाया इन इलैना इयाबहुम थुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते आना होगा, तुम्हें कोई रोकने वाला नहीं होगा, कयामत के बाद कयामत के दिन तुम मेरे पास आओगे और सारा हिसाब किताब लेने वाला कौन? अरे अल्लाह इतना है, महबूब भाई बोलने को भी डर लगता है, कयामत में अल्लाह जानवरों का भी हिसाब लेंगे। जो बकरी जिसके बकरे के ऊपर सिंह थे और उसने उस बकरे को मारा होगा जिसके ऊपर सिंह नहीं थे, कयामत में अल्लाह दोनों को खड़ा करेगा कि दुनिया में तेरे पास सिंह थे, तूने इस बकरे को मारा था जिसके ऊपर सिंह नहीं थे। अल्लाह कहेंगे अब मैं अपनी तरफ से जिसके ऊपर सिंह नहीं थे उस पर सिंह लगाऊंगा और वो उसको मारेगा जिसने दुनिया में मारा था। और आपको मालूम है जानवरों का हिसाब किताब, एक एक जानवर का हिसाब किताब होगा, और आखिर में अल्लाह कहेंगे कूनु तुराबा, जाओ मिट्टी बन जाओ, सारे जानवर मिट्टी बन जाएंगे। उस वक्त काफिर तमन्ना करेगा, काश मैं भी जानवर होता,
आज मैं भी मिट्टी बन गया होता। है ना कुरान में यौम यन्ज़ुरुल मर्उ मा क़द्दमत यदा, यौम यन्ज़ुरुल मर्उ मा क़द्दमत यदा व यक़ूलुल काफ़िरु या लैतनी कुन्तु तुराबा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते जानवरों का हिसाब किताब देखकर एक काफिर भी कहेगा काश मैं जानवर होता, मैं मिट्टी हो जाता। तो जो अल्लाह जानवरों का हिसाब लेगा वो हमारे कपड़ों का, हमारे मेकअप का, हमारे फेस वॉश का, हमारे शैम्पू का, हमारे सारे लिपस्टिक का और जूतों का, कपड़ों का, 40-40 जोड़ कपड़े होकर भी कपड़ों से पेट नहीं भरा, इतना अच्छा खाना खाकर भी हमारा पेट नहीं भरा, इतना अच्छा मेकअप के बाद भी हमारा पेट नहीं भरा, तो ये सबका जवाब। हाँ, अगर जवाब देने के लिए तैयार हो तो बहुत अलग बात है, लेकिन बहुत मुश्किल मामला है। तो मैं सबसे पहले तो मेरी माँ बहनों को कहूंगा फजूल खर्ची नहीं। फजूल खर्ची समझ लेना यानी एक्स्ट्रा खर्च करना और भारी भारी। अब कुछ दिन के लिए रुक जाओ ना, कुछ महीने के लिए रुक जाओ, रुक जाओ कि मालूम नहीं क्या हालात आने वाले हैं और उम्मत पर क्या हालात आ रहे हैं। बस दुआ करो कि अल्लाह हमारी मदद फरमाए और सबके कारोबार को अल्लाह फिर शुरू फरमाए। एक बात तो ये कि फजूल खर्ची नहीं। नंबर दो, हमारी माँ बहनों में एक अजीब आदत है गुलाम साहब, आप भी दुआ फरमाए, बहुत अजीब आदत हमारी माँ बहनों में, पूरी दुनिया की फिक्र कौन क्या करता है, इसकी फिक्र नहीं कि मैं क्या करती हूँ, मेरी नमाज है कि नहीं, मेरा शरई पर्दा है कि नहीं, मेरे को कुरान सही पढ़। महबूब भाई माफ करना, अल्लाह की कसम हमारे कितनी माँ बहनें ऐसी हैं जिनकी सूरह फातिहा भी सही नहीं, उनको दरूद शरीफ भी सही पढ़ने नहीं आता है, उसकी फिक्र नहीं, लेकिन उसके घर में शादी हुई, उसके घर में तलाक हुई, उसके घर में क्या हुआ, उसके घर में क्या आया क्या गया, ये भी बहुत बड़ी ये एक बहुत बड़ा गुनाह है। बोलो ये क्या है? एक बहुत बड़ा गुनाह है, गुनाह है। आज हम लोगों के ऐबों को और उनकी खबरों को तलाश कर रहे, अल्लाह जब हमारे ऐब पर पकड़ करेगा तो बचाने वाला कोई नहीं होगा। एक तो हमारी माँ बहने गीबत से, चुगली से, हसद से, बुग्ज से, नफरत से, दुश्मनी से अल्लाह बचाए इन सबको और फजूल खर्ची से बचाए। और बात खत्म करते करते मैं एक आखिरी बात कहना चाहूंगा कि हमारी माँ बहने दो बातें कहूंगा, दो बातें करेंगे, बोलो करेंगे इंशाल्लाह, दो बातें कहूंगा। उसमें एक बात ये कि औरतों को अल्लाह ने बहुत इज्जत दी है, हम भी देते हैं अलमास ना जुनेद भाई, हम लोग भी औरतों को इज्जत देते हैं ना, देते हैं। बाहर का हीरो घर में जीरो। अभी मैं भरूच गया था तो मैंने कहा था, अभी मैं भरूच में था ना तो बहुत सारी माँ बहनें जमा थी, तो मैंने एक बात कही, तुम तो नहीं थे ना, भरूच नहीं आए थे, मैंने एक बात कही कि वो एक शोहर बहुत दुखी था, बहुत दुखी। आप तो नहीं ना महबूब भाई, ना आप हो भी नहीं, मेरी बेटी आपके साथ ऐसा करे भी नहीं भाई। कल मैंने इसका इंटरव्यू लिया, मैं खुश हुआ कि मेरे से ज्यादा डरने वाला मिल गया। मौलाना मियां बीवी में झगड़ा हुआ, वो बेचारा शोहर बहुत दुखी था, बहुत दुखी था, बीवी से बहुत थका था, बहुत थका था। अब उसने सोचा करे तो क्या करे, करे तो क्या करे, करे तो क्या करे। मालूम नहीं उसके दिमाग में अचानक ख्याल आया कि इतना बीवी से मैं दुखी हो गया हूँ, जल्दी जल्दी मिसवाक लिया, वजू किया, दो रकात नमाज पढ़ा और ये अल्लाह के सामने रोए और रोते रोते बोले अल्लाह मेरे को उठा ले, अल्लाह अल्लाह मेरे को उठा ले, अल्लाह मेरे को उठा ले, अल्लाह मेरे को। वो बीवी मेमनज होगी, उसने दूर से देखा गया कमबख्त फजर की नमाज नहीं पढ़ता, ने अभी मिसवाक किया, ने वजू किया, ने दो रकात नफल पढ़ा, ने अल्लाह मेरे को उठा ले, उसने कहा मैं भी ऐसा करूंगी। उसने भी फटाफट मिसवाक लिया, वजू किया, दो रकात नमाज पढ़ी और जहाँ उसका मुसल्ला था ना थोड़ी दूर में अपना मुसल्ला बिछाया। और औरतों को तो रोना भी बहुत जल्दी आता है, औरतों को जो रोना आता है ना, अरे खोटा खोटा झूठा झूठा दीब रोती है, बहुत रोती है औरतें, ऐसा लगता सर पे आंसू की टंकी पीटे टाप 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 है धार धार धार। तो उसने भी दुआ मांगना शुरू किया, रोते रोते अल्लाह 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 मेरे को उठा ले, अल्लाह मैंने उठा भी ले, अल्लाह मेरे को उठा ले। अब शोहर ने सुना कि ये तो दुआ मांगती अल्लाह मेरे को उठा ले, तो शोहर ने सुभान रब्बी का रब्बी इज्जत अम्मा सिफून, अल्लाह मेरा कैंसल वहीं जाने दे अल्लाह।
तो औरतों को इज्जत तो हमने भी दी है भाई, और इस्लाम ने इतनी, अल्लाह की कसम इस्लाम ने क्या इज्जत दी औरतों को, क्या इज्जत दी है। हदीस पाक में हमारे नबी, मैं आपको बताता हूँ सिर्फ हदीस सुनो, हमारे नबी ने क्या फरमाया, हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके घर तीन बेटियां पैदा हो गई, बोलो जिसके घर तीन बेटियां पैदा हो गई और बाप ने और माँ ने उसकी अच्छी तरबियत की, उसकी शादी करवा दी, जिस दिन तीनों बेटियों की शादी हो जाएगी अल्लाह के रसूल फरमाते माँ बाप के लिए जन्नत का फैसला हो जाएगा। तीन बेटियों की शादी करा दी माँ बाप, फिर साहब ही खड़े हो गए, अल्लाह के रसूल मेरे पास तो दो ही है। तो हमारे नबी ने फरमाया, जाओ जिसकी दो बेटियां होगी अच्छी तरबियत करे तो माँ बाप जन्नत में चले जाएंगे। तो एक साहब ही खड़े हो गए, अल्लाह के रसूल मेरी एक ही बेटी है और मैं बूढ़ा हो गया, मेरी बीवी बूढ़ी हो गई, एक ही बेटी है और वो बेटी की हमने शादी भी करा दी है। हमारे नबी ने फरमाया, वही इनका नतवाहिदा, अरे जाओ कयामत तक अगर किसी ने एक बेटी की तरबियत कर ली, अच्छी तरबियत कर ली, दीनी दुनियावी उलूम से मालामाल कर दिया और शादी करवा दी, अल्लाह ऐसे माँ बाप को भी जन्नत नसीब कर देगा। और सिर्फ बेटियों का मामला नहीं, आज जिसकी बहनें हो उनके लिए भी बहुत बड़ी बशारत है। हमारे नबी ने क्या फरमाया, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो भाई बड़ा मुबारक है जो अपनी दो बहनों का ख्याल करे, उनकी तरबियत भी करता रहे, उनके खाने पीने का भी ख्याल करते रहे, अल्लाह ऐसे भाई को जन्नत अता करेगा। एक सहाबी ने पूछा, अल्लाह के रसूल मेरी एक बहन है, हमारे नबी ने फरमाया जिसकी एक बहन हो और वो बहन को शादी से पहले भी मोहब्बत की नजर से देखे, शादी के बाद भी मोहब्बत की नजर से देखे और उसका ख्याल करते रहे, अल्लाह ऐसे भाई को बगैर हिसाब किताब के जन्नत में पहुंचा देगा। तो औरत बहन बनी तो भी लोगों के लिए जन्नत का रास्ता खोली, बीवी बनी तो शोहर के लिए जन्नत का रास्ता खोली, और बेटी बनी तो जन्नत का रास्ता खोली, और जब औरत माँ बन गई जन्नत का रास्ता नहीं खोली, उसके पाँव के नीचे जन्नत आ गई, उसके पाँव के नीचे जन्नत, जन्नत तहत अक़दाम उम्महात, जन्नत माँ के पाँव के। अरे मेरे दोस्तों, माँ की खिदमत, मैं मेरी माँ बहने बेटियों को और आप सबको भी कहूँगा, देखो मेरी तो माँ नहीं है, माँ चली गई, लेकिन आप लोगों की माँ है, आप लोग खूब खिदमत करें, क्योंकि माँ की खिदमत ऐसी है जो किसी को कहाँ से कहाँ पहुँचा देती है ना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर को बुलाए थे, उमर इधर आओ इधर आओ, एक जमाना आएगा उमर, यमन से एक शख्स आएगा, बोलो यमन से एक शख्स आएंगे जिनका नाम उवैस होगा, बोलो क्या नाम होगा, उवैस होगा। उमर अगर अपनी मगफिरत चाहता है तो उनके पास तेरे लिए दुआ करवा देना, तेरी मगफिरत चाहता है तो उनके पास। हजरत उमर जब अमीरुल मोमिनीन बने, उनके दिमाग में था कि यमन से कोई आएंगे, नाम क्या होगा, और उनसे मुझे मगफिरत की दुआ करना है, वरना उमर की माफी नहीं होगी जब तक वो दुआ नहीं करेंगे। तो हजरत उमर पूरे हज के मौसम में ढूंढ रहे, उवैस कहाँ है, उवैस कहाँ है, उवैस, पूरे हज के मौसम में, बोलो उवैस मिले। आखिर में हजरत उमर क्या किए, मक्का में पहाड़ है जबल अबी कुबैस, जबल अबी, उस पहाड़ के पास हजरत उमर ने सबको जमा कर दिया, जितने हज करने वाले आए, उमर को ऑर्डर सब आ जाओ। जब सब लोग जमा हो गए तो कहा कि यमन वाले खड़े रहे, बाकी सब बैठ जाओ। बैठ गए, कौन खड़े रहे, फिर हजरत उमर ने फरमाया, यमन में भी जो कबीला बनू आमिर के रहने वाले हैं वो खड़े रहे, बाकी सब बैठ जाओ। तो सिर्फ कबीला बनू आमिर वाले खड़े, फिर हजरत उमर ने फरमाया, अमीरुल मोमिनीन का ऐलान है, कबीला बनू आमिर वाले बैठ जाओ, कबीला बनू आमिर में जो करण, करण का रहने वाला है, करण एक शाख है वहां का जो रहने वाला, वो खड़े हो जाए। तो सब बैठ गए, एक ही खड़ा है, बोलो एक ही। हजरत उमर ने सबको कहा चले जाओ, सब चले गए, कहा मेरा काम हो गया। वो एक जो खड़े थे उनको बुलाया, कहा उवैस को जानते हो, उवैस को, हाँ हमारे बड़े भाई का लड़का है, कहा है वो, कहा वो तो दिमागी संतुलन सही नहीं है। हजरत उमर की आंखों में आंसू आए, सबका दिमाग एक तरफ रखो, उवैस का दिमाग सबसे ऊंचा होगा, बोलो सुभान अल्लाह। तो हजरत उमर ने कहा, लेकिन मुझे पता तो बताओ वो कहाँ है, वो बकरियां चराते होंगे, वो अरफा के मैदान के पास रहते, बकरियां चराते रहते, वहां नमाज पढ़ते रहते। हजरत उमर ने उस शख्स को रवाना किया, हजरत अली को अपने साथ लिया, कहा चलो। हजरत उमर और हजरत अली गए, वो अरफा के पास गए, तो देखा कि एक आदमी नमाज पढ़ रहा है, बोलो एक आदमी
नमाज पढ़ रहा है और नमाज में कादे में तहियातुल्लाह वसलाम, तो हजरत उमर और हजरत अली पीछे बैठ गए, जैसे सलाम फेरे ना ये दोनों आए, आकर कहा हजरत उमर ने कहा सलाम अलैकुम, इन्होंने कहा वालेकुम सलाम। हजरत उमर ने पूछा तुम यमन के, कहा वहाँ कबीला बनो अमीर के, हाँ वो करण के, हाँ आपका नाम क्या है। हजरत उमर ने पूछा नाम क्या, इन्होंने अपना नाम भी नहीं बताया, कहा मेरा नाम अब्दुल्ला अल्लाह का बंदा। नाम क्या होता है, अल्लाह के बंदे का नाम थोड़ी होता, अब्दुल्ला अल्लाह का बंदा हो, तो नाम नाम का अब्दुल रहमान रहमान का बंदा हो। तो हजरत उमर ने कहा नाम जो तुम्हारे माँ बाप ने रखा है, इन्होंने कहा तुम कौन होते हो पूछने वाले। तो हजरत उमर ने रोते रोते कहा मैं उमर हूँ अमीरुल मोमिनीन, ये अली है, इनकी निकाह में नबी की बेटी फातिमा थी। ओ उवैस ने सुना तो कहा माफ करना मेरा नाम तो उवैस है, बोलो मेरा नाम तो। बस हजरत उमर ने कहा मेरी एक दरखास्त है, मेरी एक दरखास्त है। अच्छा हाथ उठाकर मेरे लिए मगफिरत की दुआ कर लो, हाथ उठाकर मेरे लिए और अली के लिए और उम्मत के लिए मगफिरत की दुआ कर लो, क्योंकि हमने जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना था कि मेरा उवैस वो है जिसने माँ की ऐसी खिदमत की है, ऐसी खिदमत की है, ऐसी खिदमत की है, कि उमर तुझे मगफिरत चाहे तो उवैस के पास दुआ करा लेना, अली तुझे मगफिरत चाहे उवैस के पास दुआ करा लेना, मेरी उम्मत को मगफिरत चाहिए तो उवैस के पास दुआ करा लेना। मेरे दोस्तों वो कैसी घड़ी थी जब हजरत उवैस ने हाथ उठाए और हजरत उमर जैसे बेहोश होकर जमीन पर गिरे, कहा आज मेरा मकसद पूरा हो गया। तो माँ की खिदमत से तो आदमी उमर जैसे उमर दुआ करवाने आते हैं, अली जैसे अली दुआ करवाने के वास्ते आते हैं। इसलिए मैं बात खत्म करते करते कहूंगा कि फजूल खर्ची नहीं करने का नंबर एक, नंबर दो गीबत चुगली नहीं करने का, नंबर तीन माँ को नाराज नहीं करने का। यहाँ भी जितने बैठे आज इरादा करो माँ को नाराज नहीं करें, माँ कुछ भी कर जाए कुछ भी कर जाए हम नाराज नहीं करें। माँ ज्यादा से ज्यादा क्या करेगी भाई, हमारी बुराई करेगी ना, हमको मना कर देगी ना मेरे घर पे मत आना, लेकिन ना माँ का दरवाजा बहुत प्यारा दरवाजा। यहाँ ऐसे लोग बैठे हैं जिनकी माए नहीं है, वो कैसी घड़ी होती है जब आपकी माँ को दफन करता है, माँ को दफन करता है अल्लाह की कसम ऐसा लगता है एक बहुत बड़ा सहारा था उसको हमने कब्र में रख दिया है। मेरे प्यारों माँ बहुत बड़ी नेमत है, मेरी माँ बहने बेटियां सब माँ की कदर करेंगे करेंगे इंशाल्लाह करेंगे, हमारी आवाज माँ की आवाज के ऊपर न जाए, हमारा पाँव माँ के पाँव के आगे, घर में चले तो ख्याल करो कि मेरा पाँव माँ के पाँव के आगे न जाए, अरे घर में आप बात करें तो सोचो मेरी आवाज मेरी माँ की आवाज के ऊपर न जाए जिसने माँ का दिल दुखाया, कसम अल्लाह की हमारे नबी फरमाते वो ताज्जुब पड़ता होगा लेकिन माँ का दिल दुखाता होगा, मौत के वक्त उसको कलमा नसीब नहीं होगा। अल्लाह मेरी और आपकी हिफाजत फरमाए। मैं बात खत्म करते करते अब सब माँ बहनों को और आपको सबको आखिर में एक बात कहूंगा कि इस वक्त के हालात के लिए सबसे ज्यादा तो हमको दुआ मांगना है, बोलो सबसे ज्यादा हमको दुआ मांगना है। और अभी देखो मैंने महबूब भाई को एक किताब दिया, उन्होंने अपनी अहलिया मेरी बेटी को दिया होगा, औराद मोमिन गुजराती में, ये बाकायदा हमने छपाई है। इसमें क्यों ये किताब छपाने की वजह क्या है कि आज एक प्रॉब्लम तो है, नजर बहुत लगती है, बोलो नजर। कोई ये बोलता ना मैं नजर वजर नहीं मानता, मैंने कहा काय को ईमान अपना खत्म करता भाई, हमारे नबी ने फरमाया अल आइनु हक को नजर लगती है और तू कमबख्त बोलता मैं नजर नहीं मानता। कितने होते हमें नजर वजर ये जादू वादू नहीं मानता, तो हमारे नबी 40 दिन तक जादू में थे वो भी नहीं मानोगे। कुल आऊदु बिरब्बिल फलक कुल आऊदु बिरब्बिन नास मुअव्वज़तैन, नाजिल होने की वजह जादू से बचाओ है। तो कहता भाई मैं नहीं मानता, भाई यकीन अल्लाह पर तवक्कुल अल्लाह पर, लेकिन जो है वो तो मानना पड़ेगा, वो तो मानना पड़ेगा। यहाँ तक हदीस पाक में लिखा जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन तसाहरा फकद कफरा, कि जिसने जादू किया या जादूगर के पास गया या जादू कराने वाले के पास गया या जादू के कोई भी शोबे में आया, मौत के वक्त उसको कलमा नसीब नहीं होगा। तो जादू होगा तभी हमारे नबी ने फरमाया हाँ कुल आऊज रब्बिल फलक उतरी क्योंकि जादू, कुल आऊज रब्बिन नास उतरी क्योंकि जादू से हिफाजत। तो हम जो किताब आज लाए हैं हमारी इंशाल्लाह बेटी महबूब भाई की बीवी तकसीम
करेगी तो वो किताब आप जरूर लेकर जाना। उसमें नजर से बचने की दुआ, जादू से बचने की दुआ, जिन्नात से बचने की दुआ, सुबह में क्या पढ़ने का, शाम को क्या पढ़ने का, मंजिल कैसे पढ़ने का, फौर घर से निकलो तो क्या पढ़ने का, और अपने और उसमें खास लिखा है कि जुमा के दिन क्या क्या काम करने के, वो सब उसमें लिखा है। बहुत में ये किताब तो क्या है महबूब भाई, मैंने आपको दिया, आपने आपकी अहलिया को दे दिया, वो सबको तकसीम करेगी। अब कितनी औरतें जाके कबाट में रख देगी, वो धूल खाती रहेगी किताबें, लेकिन पढ़ेगी नहीं। हालांकि आप सोचो कि इसको बनाने वाले ने कितनी मेहनत की होगी, तरतीब देने वाले ने कितनी मेहनत की होगी, कितनों ने अपना पैसा इसके पीछे खर्च किया होगा, कितनों ने अपने मरहूमीन के इसाले सवाब का नाम लिखवाया होगा, कितनी मेहनत से किताब छपकर हमारे सामने आती है। इस वक्त हालात में ये औराद मोमिन जो अभी हमारी माँ बहने बेटी आपके हाथ में आएगी, उसका पढ़ना बहुत जरूरी है, और पढ़ना है और जो जो लिखा है उस पर अमल करना है। बोलो करेंगे इंशाल्लाह। मर्दों में तकसीम नहीं होगी क्योंकि मर्दों में जुमा में पहले तकसीम हो चुकी है, ये औरतों में तकसीम होगी। और मेरी वो माँ बहन जिसके पास हो उसको ले जाने की जरूरत नहीं है, ये कोई ऐसा नहीं कि भाई मिलता है मुफ्त में तो लेकर जाए, ये असल मकसद पढ़ना है, पढ़ने की नीयत हो, अमल की नीयत हो तो लेकर जाए, एक काम ये करना है। और दूसरा काम ये दुआ जो बताई गई ना, ये सब भी अपनी जगह पर सही है, लेकिन उससे ज्यादा जरूरी है पांच नमाजें। आदमी दुआएं पढ़ता रहता है, जादू से बचने की दुआ, जिन्नत से बचने की दुआ, नजर से बचने की दुआ, सुबह की दुआ, शाम की दुआ, जुमा की दुआ, मंजिल भी पढ़ता है, बुना जाते मकबूल भी पढ़ता है, लेकिन कम बखत फजर नहीं पढ़ता, वो हमारी बहन फजर नहीं पढ़ती, कोई फायदा नहीं होगा दुआ का। बोलो अल्लाह की कसम कोई फायदा दुआ, क्योंकि फर्ज पहले, बोलो फर्ज पहले। और नमाज इतनी जरूरी है, आप थोड़ी देर के लिए सोचो, अभी तो आजकल महबूब भाई मेरे साथ में, मालूम मौना उस्मान थे 40 साल मेरे साथ में थे, कोरोना में वो अल्लाह को प्यारे हो गए। बोलो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। कोरोना में मैं देखता हूँ बहुत से लोग कोमे में चले जाते, वेंटिलेटर पे जाते, कोमे में कोई 10 दिन, कोई 12 दिन, कोई 15 दिन। मैं अपनी तरफ से नहीं बोलता हूँ, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो बेनमाजी हो और मौत के वक्त बेहोश हो जाए, अब डॉक्टर हिलाते तो वो हिलता भी नहीं है कोमे में, हाँ 15 दिन 12 दिन, हमारे नबी फरमाते उसको इतनी भूख लगती है कि वो भूख को बर्दाश्त नहीं कर सकता लेकिन किसी को बोल नहीं सकता है, तो उसको प्यास लगती है लेकिन किसी को बोल नहीं। और हमारे नबी ने यहाँ तक फरमाया बेनमाजी का जब आखिरी वक्त आता है उसको इतनी प्यास लगती मगर बोलने की ताकत नहीं, अगर पूरे समंदर का पानी पिला दो फिर भी उसकी प्यास बुझने वाली नहीं। बेनमाजी का मौत के वक्त यह हालत होता है, प्यास भूख से तड़पता है, दर्द से तड़पता है मगर किसी को बोल नहीं सकता। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमावे, हुस्ने खात्मा की दौलत से माला माल फरमाए। आखिर में कहूंगा नमाजी बन जाओ, बोलो नमाजी बन जाओ, दुनिया भी हमारी आखिरत भी हमारी, बोलो दुनिया भी हमारी। अल्लाह ने फरमाया قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते वो मोमिन बंदा कामयाब हो गया, वो मोमिना बंदी कामयाब हो गई जो पांच वक्त की नमाज पढ़े, लगवियात से अपने आप को बचाए, अपनी जकात को अदा करे। तो मेरी माँ बहने बेटिया चंद बातें फिर दोहराता हूँ, नंबर एक हमको फजूल खर्ची से बोलो बचना है, नंबर दो गीबत चुगली लोगों के घर घर जा, अब कितने लोगों की आदत होती है लोगों के घर घर जाते हैं। हाँ मौने याकूब साहब, अरे भाई अपना कुरान घर में है, अपनी हदीस घर में है, फजाइल अमाल घर में है, हाँ सब दुआ की किताबें घर में है, कहते हमारा टाइम पास नहीं होता, तो टाइम पास गीबत में होता है, चुगली में होता है, लोगों के घरों में जा जाके इधर उधर की बातें करने से टाइम पास होता, ये इतना टाइम पास हो जाएगा कि वहाँ टाइम आखिरत में गुजारना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए गीबत चुगली से बचे, अदावत दुश्मनी से बचे, फजूल खर्ची से बचे, माँ की खिदमत, माँ की बहुत बहुत ज्यादा खिदमत करे। अल्लाह सबकी माओ की उम्र में बरकत अता फरमाए, और जिनकी अम्मा चले गई अल्लाह सब मरहूमा की करवट मगफिरत फरमाए, और औराद मोमिन जो किताब मिलेगी उसे पढ़े और नमाज की पाबंदी करे। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। मैं फिर एक मरतबा हमारे महबूब भाई का, इनके घर वालों का, इनके बच्चों का, हाजी जुनेद ओरावाला का, और मौलाना सिराज साहब, मौलाना हुज़ैफा साहब, मौलाना गुलाम रसूल साहब,
और जितने हमारे दोस्त अहबाब यहाँ पर आए हैं सबका बहुत दिलो जान से शुक्रिया कि महबूब भाई हर वक्त तो हम लोग थोड़ा नाश्ता करके चले जाते थे, आज तो हमने आपका खाना भी खाया और अभी चाय भी पी और वापस अभी वापस घर करने वाले, अभी से बोल दो ताकि आपको ऐसा न लगे कि सब हो गया ये लोग चले जाएंगे, अभी तो आराम से चाय वाय पी के फिर आराम से असर की नमाज पढ़ के जाएंगे इंशाल्लाह। लेकिन थोड़ी देर के लिए सब जिक्र कर ले, गर्दन झुका दे, दो मिनट के लिए अल्लाह का जिक्र कर ले, शुरू करें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी जुबान पर मोहम्मद, आपकी जुबान पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिना मुहम्मद व शफीइना मुहम्मद व सनदिना मुहम्मद व मौलाना मुहम्मद आमीन। محمد أفضل الرسل محمد أشرف الرسل محمد أكرم الرسل محمد أحسن الرسل محمد أجمل الرسل محمد أطيب الرسل محمد بدر الدجى محمد شمس الضحى محمد خير الأنبياء محمد البشير محمد النذير محمد السراج محمد المزمل محمد المدثر محمد طه محمد ياسين محمد صلى الله عليه وسلم صدر الشريف اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك البر الرحيم وندعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم أن تغفر لنا وترحمنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا واسترنا واجبرنا واهدنا وارفعنا ولا تضلنا وادخلنا الجنة بمنك وفضلك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف کر، اللہ ہم کو معاف کر، اللہ ہم کو معاف کر دے اللہ. سب لوگ بہت حالات میں چل رہے ہیں اللہ، بہت حالات میں چل رہے ہیں اللہ. اللہ کوئی اپنے گھر سے پریشان،
कोई अपने कारोबार में परेशान, कोई अपने बच्चों के मामले में परेशान। इलाहलालमीन तू सबको जानता है, सबकी परेशानी जानता है। अल्लाह कुछ लोग इतने परेशान है अपना दुख किसी को बता भी नहीं सकते, अपना गम किसी को बता भी नहीं सकते। रात के अंधेरे में उठकर तेरे सामने बिल बिलाकर रोते अल्लाह, अल्लाह सबकी परेशानियों को दूर फरमा दे, अल्लाह सबके सैयाद को हसनात में बदल दे, अल्लाह सबके गमों को खुशी में बदल दे। इलाहलालमीन बहुत प्यारा मजमा बैठा है, मालूम नहीं कौन वलिया बैठी होगी अल्लाह, इतनी औरतों में कोई तो तेरी वलिया बैठी होगी। और यहाँ अल्लाह बड़े बड़े बुजुर्ग आगे दीन बैठे हैं, अल्लाह तेरे वली बैठे हैं। इलाहलालमीन इन सब के बीच में हम दुआ मांगते हैं, अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे, अल्लाह तू हमसे राजी हो जाना, अल्लाह तू हमसे राजी हो जा, अल्लाह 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 आसमानों का पानी बताता तू हमसे नाराज हो गया, सूरज की गर्मी बताती तू हमसे नाराज हो गया, बीमारियां बताती है तू हमसे नाराज हो गया, ये कोरोना वबा बताती है तू हमसे नाराज हो गया। अल्लाह राजी हो जा, अल्लाह अल्लाह राजी हो जा, अल्लाह अल्लाह राजी हो जा, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। कहना बहुत आसान है, सुनना बहुत आसान है, मेरे जैसा नालायक बोलता है, सुनने वाले सुनते अमल करने वाला बना। अल्लाह हजरत उमर की वो घड़ी का वास्ता जब उन्होंने अपने खादिम अरफा से कहा होगा, कयामत में उमर क्या जवाब दे, कयामत में उमर क्या जवाब देगा, उसी घड़ी के सदके हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे। अल्लाह आज हमारी भी बेटी है अल्लाह, हमको बेटी अब बहुत पसंद है अल्लाह, बेटी बहू बहुत पसंद है अल्लाह, हमको सबसे बहुत मोहब्बत है, तेरी कसम अल्लाह बहुत मोहब्बत है अल्लाह। अल्लाह जब हम अपनी बेटी बहू से मोहब्बत करते हैं, हमारे नबी फातिमा से कितनी मोहब्बत करते होंगे, हमारे नबी कितनी मोहब्बत करते, कैसे रोटी का टुकड़ा हाथ में रखा, कैसे उसने गोश्त का टुकड़ा रखा होगा, कैसे दिल से कहा होगा जाओ मेरी बेटी को खिला दो, देर दिन हो गया मेरी बेटी ने खाना नहीं खाया। अल्लाह वो घड़ी का वास्ता तुझे अल्लाह, उम्मत बहुत परेशान है अल्लाह, उम्मत के हाल पर रहम फरमा दे अल्लाह, करम फरमा दे अल्लाह, मेहरबानी फरमा दे अल्लाह। अल्लाह तेरा एहसान है, तूने इतने हालात में भी हमको भूखा नहीं मारा, प्यासा नहीं मारा, कपड़े से बेकपड़े नहीं किया, घर से बेघर नहीं किया। अल्लाह आज हम जाते बहुत जगह पे जाते, जहाँ पानी का सैलाब आया, वहां जाकर अल्लाह तेरा शुक्र अदा करते, अल्लाह तूने देने वाला हाथ बनाया, लेने वाला हाथ नहीं बनाया अल्लाह, तू चाहता तो उनको भी खड़ा कर देता, हम भी किसी के पास से अनाज ले लेते, किसी के पास से तेल ले लेते, किसी के पास से अपने बच्चों के लिए दूध ले लेते। ए अल्लाह हमें अपना मोहताज बना, किसी का मोहताज न बना अल्लाह। इलाहलालमीन हम सबके गुनाहों को माफ फरमा दे अल्लाह, जितनी माँ बहने बेटी आई सबको कबूल फरमा ले। और अल्लाह मौत पे मौत होते जा रही है अल्लाह, रोज कब्रिस्तान जाते हैं, कोई ना कोई एम्बुलेंस खड़ी होती है, मतलब कोई ना कोई आता है अल्लाह, अल्लाह हमारा भी वक्त आएगा अल्लाह, आएगा आएगा अल्लाह, अल्लाह हमको यकीन है अल्लाह, कोई पहले कोई बाद में, मगर जाना तो सबको है अल्लाह, हमारा वक्त आएगा अल्लाह। अल्लाह वो बहुत अजीब वक्त होगा अल्लाह, अल्लाह तेरी कसम बहुत अजीब वक्त होगा, जब हमारा गर्म पानी तैयार किया जाता होगा, हमारे गुसल का पानी तैयार किया जाता होगा अल्लाह, लोग हमें नहलाए उससे पहले हमारे गुनाहों को मिटा देना अल्लाह, लोग हमें कफन का कपड़ा पहनाएंगे अल्लाह, मालूम नहीं मार्केट में किसके कफन का कपड़ा आ चुका है अल्लाह, अल्लाह वो कफन का कपड़ा बदन पर आए उससे पहले रहमत की चादर ओढ़ा देना अल्लाह, माफ कर देना अल्लाह। बहुत अजीब वक्त होता है जब जनाजा उठता है अल्लाह, अल्लाह हमें कब्र के हवाले किया जाएगा अल्लाह, कब्र के आजाब से बचा लेना अल्लाह, अल्लाह कब्र के आजाब से बचा लेना अल्लाह। अल्लाह बेनमाजी कब्र में जाता है बहुत बहुत अल्लाह, अल्लाह उसकी आंखों को फोड़ा जाता है, जबड़ों को फाड़ा जाता है, हड्डियों को तोड़ा जाता है, पसली को पसली से मिलाया जाता है, कब्र में आग लगाई जाती है, कब्र में सांप और बिच्छू आते हैं, अल्लाह बचा ले अल्लाह, अल्लाह कब्र के आजाब से बचा ले अल्लाह। हम सबके माँ बाप की उम्र में बरकत दे दे, तंदुरुस्ती दे दे, सेहत दे दे, शिफा दे दे, उनके गुस्से को ठंडा कर दे। खिलाल आलमीन जिनके अम्मा अब्बा दुनिया छोड़ के चले गए अल्लाह, अल्लाह बहुत से यहाँ बैठे होंगे, मेरी माँ भी ले गए, मेरी माँ भी ले गई अल्लाह, बहुत सो की माए नहीं अल्लाह, चली गई अल्लाह, चली गई अल्लाह, बोलकर तो कोई जाता नहीं है अल्लाह, मालूम नहीं हमसे राजी होकर गई, नाराज होकर गई अल्लाह, मालूम नहीं हमने खिदमत में कितनी कोताही की अल्लाह, वो उवैस ने जो माँ की खिदमत की अल्लाह, उनकी जमात में हमें भी बना ले अल्लाह, हमें भी उवैस ही बना ले अल्लाह, उवैस की जमात में बना ले अल्लाह, हमारी दुआओं को कबूल कर ले, मुस्तजाब दावत बना दे अल्लाह। कौन होगा जिसको माँ याद नहीं आती, माँ का बोलना चलना हंसना बिठाना उठाना नाश्ता करवाना, हमारे बचपन में हमारा ख्याल कर
करना, कौन माँ को भूलेगा अल्लाह। फिलहाल आलमी वो हस्ती थी तो गर्भाव हो जाता था, एक बूढ़ा बाप अल्लाह अल्लाह कंधे पे हाथ रखता सारी थकत दूर हो जाती थी। अल्लाह सबकी कब्र को नूर से भर दे, रहमतों से भर दे। अल्लाह ये घर में जिसमें हम बैठे खुसूसी बरकत अता फरमा, रहमत अता फरमा, मगफिरत अता फरमा, आपस में मोहब्बत मवद्दत सुकून और तंदुरुस्ती अता फरमा, जो मांगा वो भी दे दे, जो रह गया वो भी अता फरमा दे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी भलाई मांगी दे दे, जितने शुरूर से पनाह मांगी हिफाजत फरमा दे। इन्नल्लाहु व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन। अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।